Hi. So in this session, we are going to discuss a very interesting problem, rat enemies problem. This is also a typical backtracking problem. So let's see what the problem is. Okay. So problem is, you are given a n cross n matrix. Okay. So something like this. Yeah. If you are given something, a matrix like this. Yeah. Your starting point is this, and your end destination point is this. Okay, now. So this is my starting point and this is my destination point. So this is a destination point for any rat. Okay, now. This is a maze and rat is traveling in this maze. So what's the aim of rat? Rat is to reach from this starting point to this destination point. Okay. So we have to help the rat. Okay, now. How to help the rat? We have to give him the number of paths possible. Number of paths कैसे पाथ पॉसिबल है. वी हैव टू प्रिंट द पाथ्स कि ये रैट यहाँ से लेकर यहाँ तक किस किस पाथ से पहुँच सकता है. ठीक है. सो दैट इज अवर प्रॉब्लम. हमें देने हैं कि कौन कौन से पाथ पॉसिबल है, सो दैट रैट विल नो कि ये पाथ पॉसिबल है, इनमें से मैं किसी से भी जाऊँगा तो मैं यहाँ से लेकर यहाँ पर पहुँच जाऊँगा. ठीक है. सो इफ यू विल सी वॉट आर द पॉसिबल पाथ्स आर, उससे पहले ये देखते हैं वॉट दिस जीरो एंड वन सिम्बोलाइजेस. ठीक है. सो जीरो मीन्स यू कैन नॉट ट्रेवल फर्दर. This is a block. You cannot travel. This is actually a block. कि वहाँ पर block हो गए, वहाँ से तुम कहीं नहीं move कर सकते. अगर इस पर एक बार ही पहुँच गए तो ना ना left, ना right, ना upper, ना down, कहीं नहीं move कर सकते. तो this is the first constant कि अगर zero पर पहुँच गए तो कहीं नहीं move कर सकते. One means you can move. You can move anywhere. You can move anywhere. ठीक है. Now, one thing I need to do is, you can move anywhere means, you can move only in four directions, which are left, right, upper and down. Left, right, upper and down. So, what are left, right, upper and down? So, from here, you can move left, you can move right, you can move up and you can move down. These all are the possible paths possible. You know, possible paths as in, matlab yahan se tum is direction mein move kar sakte ho. If you will see what all paths are here from this, from here to this, if we are given these constraints. So I can move this, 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 something like if I have this path 1 1 1 1 1 1, so I can move here, then here, then here and then here. This is one path. Similarly, this here, this here, this here and this here, this is also one path, you know, effectively this also. And this is also one path. ये भी एक path है. Similarly, this is also one path. Similarly, this is also one path. तो तुम यहाँ से ऊपर चले गए, यहाँ से यहाँ चले गए. This is also one path. है ना. तो दीज ऑल आर द पॉसिबल पाथ्स पॉसिबल, मतलब वेरियस पाथ्स पॉसिबल है. सो वी विल हैव टू सी कि कौन कौन से पाथ्स पॉसिबल है. ठीक है. सो वन थिंग मोर, इफ यू विल सी, सो मैं यहां से यहां मूव कर गया, यहां से यहां मूव कर गया. अब मैं यहां से वापस यहां नहीं मूव कर सकता बिकॉज इट इज ऑलरेडी टेकन इन द पाथ. तो मैं ऐसा नहीं है कि यार मैं यहां से यहां जाके फिर यहां चला गया, फिर यहां चला गया, फिर यहां चला गया. नहीं, एक जगह पर अगर तुमने एक पाथ में इंक्लूड कर लिया तो वो एट अ टाइम एक ही बार आ सकता है. तो एनी सेल कैन कम इन पाथ ओनली वन एट अ टाइम. ठीक है. सो इस पाथ पे तुम एक ही सेल को दो बार इंक्लूड नहीं कर सकते, दैट इज नॉट अलाउड. सो हमारे कॉन्स्टेंट्स क्या क्या है? जीरो पे आके कहीं नहीं मूव कर सकते, लेफ्ट राइट अपर डाउन मूव कर सकते हैं, एंड वन सेल ओनली वन टाइम इन पाथ, ओनली वन टाइम इन पाथ. ठीक है. सो हमें रैट को देने ऑल पॉसिबल पाथ पॉसिबल. ठीक है ना. So, this is actually a typical backtracking problem. कैसे है backtracking problem? So, if you will see, देखो, ये था ना हमारा path. तुम यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए. जब तुम destination point पर आ गए, तुमने इस path को print कर दिया ना किसी तरीके से, तुम यहाँ से यहाँ वापस गए. अब यहाँ से तुम upper तो move नहीं कर सकते, मतलब upper move करोगे तो वापस ही आ जाओगे. ठीक है ना. लेफ्ट मूव करने का फायदा नहीं बिकॉज दिस इज ऑलरेडी इंक्लूडेड इन द पाथ, ये ऑलरेडी इंक्लूडेड है. यहाँ मूव नहीं करोगे, यहाँ पर ऑलरेडी इंक्लूडेड है. अब एक और चीज़ क्या है यार, इस मेज से बाहर नहीं जा सकते. अगर तुम मेज से बाहर चले गए तो तुम कहीं नहीं मूव कर सकते. तो इस मेज से बाहर नहीं जा सकते. मेज का मतलब क्या है यार, रो में माइनस वन नहीं कर सकते.
कॉलम में, सॉरी कॉलम में माइनस वन नहीं कर सकते, रो में माइनस वन नहीं कर सकते. रो को, रो की मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, एन माइनस वन है ना, तो रो एन पे नहीं पहुंच सकती, कॉलम भी एन पे नहीं पहुंच सकता. तो दीज ऑल आर द पॉसिबल कॉन्स्टेंट, क्या मेज से बाहर नहीं जा सकते किसी भी पॉइंट पे, है ना. तो दीज ऑल आर द पॉसिबल कॉन्स्टेंट एज वेल, ठीक है. सो टिपिकल बैक ट्रैकिंग प्रॉब्लम कैसे, मैं यहाँ से यहाँ मूव करा, यहाँ से यहाँ मूव करा. अब मैं यहाँ जब यहाँ पर था, यहाँ से यहाँ गया हूँ ना, तो मैं किसी तरह ये पाथ को प्रिंट करके लाया हूँ. सो जब मैं यहाँ से यहाँ जाके, यहाँ से यहाँ जाके, यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया, तो इसी पाथ को सेम में कंसीडर करते हुए मैं यहाँ से यहाँ जाके, यहाँ से यहाँ जा सकता हूँ. तो व्हाट आई एम सेइंग इज, हम यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, बैक ट्रैक कर लिया कि यहाँ से एक्सप्लोर कर लिया सारे पाथ, फिर इसको वापस करा. अब इसको इंक्लूड नहीं करूंगा, दिस विल बी माई एक्सक्लूडेड पाथ, अब इसको इंक्लूड करूंगा, इस डायरेक्शन को एक्सप्लोर करूंगा. तो मैं यहाँ से यहाँ गया, यहाँ को एक्सप्लोर कर लिया. सिमिलरली जब मैंने इस डायरेक्शन एक्सप्लोर कर दिया, इस डायरेक्शन एक्सप्लोर कर लिया, अब मेरा कौन सा डायरेक्शन ले लिया, रह गया यार मैं यहाँ से यहाँ मूव करा, यहाँ से यहाँ मूव करा, यहाँ से लेफ्ट भी तो मूव कर सकता हूँ या लेफ्ट वाला पाथ एक्सप्लोर करते हैं. फिर यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, दिस इज ऑल्सो वन पाथ. फिर यहाँ से बैक ट्रैक करा, तुमने बोल, तुम ये बोल सकते हो इसको तो इंक्लूड नहीं कर सकते बिकॉज इज ऑलरेडी इंक्लूडेड इन द पाथ, तो इसको नहीं इंक्लूड कर सकते, है ना. वरना तुम यहाँ से अगर लेफ्ट राइट, तो वेरियस वेरियस डिफरेंट पाथ्स एक्सप्लोर कर सकते हो, है ना. तो एज यू कैन सी, तुम इस पॉइंट पे जब थे, जब इसके थ्रू आए हो, तो तुम एक बारी राइट गए, एक बारी डाउन गए, एक बारी लेफ्ट गए, अपर नहीं जा सकते बिकॉज इज ऑलरेडी इंक्लूडेड इन द पाथ, है ना. इस पे जाने का कोई फायदा नहीं है. सो तुम क्या कर रहे हो, हर एक पॉइंट पे आते हो और चारों डायरेक्शन एक्सप्लोर करते हो. जब उसको एक्सप्लोर कर लेते हो तो तुम क्या करते हो, वापस चले जाते हो, जिससे कि इस पॉइंट के लिए, इस पॉइंट के लिए ये वाला पाथ भी एक्सप्लोर हो गया एंड ये वाला पाथ भी एक्सप्लोर हो गया. इस पॉइंट से सारे पॉसिबल पाथ्स एक्सप्लोर जब हो जाएंगे, तब यहाँ से वापस जाओगे. अब तुम यहाँ से राइट मूव कर रहे थे ना, अब यहाँ से डाउन मूव करोगे, इससे एक्सप्लोर करना शुरू करोगे सारे पाथ. तो ऐसे कर कर हर पॉइंट पर हमें एक्सप्लोर करने हैं पाथ. कैसे एक्सप्लोर करने हैं यार, हमें किसी तरीके से डेस्टिनेशन पॉइंट पर पहुँचते हैं. जब हम डेस्टिनेशन पॉइंट पर पहुँचते हैं तो आई हैव अ पाथ कि मैं किस पाथ से आया था, ठीक है. नो प्रॉब्लम इज हाउ विल आई मेंटेन द पाथ, ठीक है ना. सो प्रॉब्लम मेंटेनिंग द पाथ इज सिंपल. तुम एक और, ये तुम्हारी गिवन मैट्रिक्स थी, तुम एक ऑल्सो पॉसिबल सॉल्यूशन मैट्रिक्स बना लो. शुरू में सारी वैल्यूज उसकी जीरो जीरो होगी. तुम स्टार्टिंग पॉइंट पे खड़े थे, उसको वन कर दोगे, यहां पर खड़े हो गए. अब तुम ये वाला पाथ एक्सप्लोर कर रहे हो, तो यहां से राइट मूव करें, ठीक है. अब तुमने इसको पाथ एक्सप्लोर कर लिया, इसको वन कर दोगे. अब तुम यहां से जब राइट मूव कर गए, तुम यहां से राइट मूव करोगे, यहां पर जीरो पड़ा, यहां से मूव ही नहीं कर पाओगे. ये पाथ एक्सप्लोर हो गया, अपर मूव करोगे वो पाथ एक्सप्लोर ही नहीं कर पाओगे, लेफ्ट मूव करोगे उसको पाथ को भी नहीं एक्सप्लोर कर पाओगे बिकॉज यहाँ ऑलरेडी वन पड़ा हुआ है. यहाँ से फिर तुम डाउन मूव करोगे, डाउन मूव करा, यहाँ वन रखा है तो इसको भी तुमने वन कर दिया. अब ऐसे यहाँ से राइट मूव करा, इसको भी तुमने वन कर दिया. अब यहाँ से कॉरस्पॉन्डिंग डाउन मूव करा, तो इसको भी तुमने वन कर दिया. डेस्टिनेशन पॉइंट पर आ गए ना, तो तुम मैट्रिक्स में देखो जहाँ जहाँ वन रखा है वो तुम्हारा पाथ था, वन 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 वन. तो यू हैव टू जस्ट प्रिंट दिस पाथ, है ना. तो इस पाथ को बस प्रिंट करना है ये सॉल्यूशन मैट्रिक्स के थ्रू. अब डेस्टिनेशन पॉइंट पे पहुंच गए ना, अब क्या करो, इससे वापस यहाँ जाना है, इससे सारे डायरेक्शन एक्सप्लोर करने हैं. इससे भी केवल डाउन गए थे ना, ठीक है, इसको हमने फिर से जीरो कर दिया कि मैं डेस्टिनेशन पॉइंट पे अब नहीं आया हूँ, यहाँ वन कर दिया. अब यहाँ से राइट तो मूव मैं कर नहीं सकता हूँ, अपर मूव भी नहीं कर सकता बिकॉज यहाँ जीरो रखा है. मैं लेफ्ट भी नहीं मूव कर सकता बिकॉज ये यहाँ पर ऑलरेडी वन पड़ा हुआ है सॉल्यूशन मैट्रिक्स में. तो इसको भी कॉरस्पॉन्डिंग जीरो कर दोगे, तो तुम्हारी मैट्रिक्स क्या बन जाएगी, वन वन जीरो, सॉल्यूशन मैट्रिक्स जीरो वन जीरो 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 जीरो, ये बन गई. अब तुमने इससे राइट वाला पाथ एक्सप्लोर कर लिया, क्या रह गया, डाउन वाला. तुम यहाँ से डाउन मूव करोगे, इसको वन करोगे, अब यहाँ से राइट मूव करोगे, फिर से इसको वन करोगे. अब तुम मैट्रिक्स को देखो दोबारा, तुम्हारे फिर से मैट्रिक्स में क्या पड़ा है, एक पाथ पड़ा है, वन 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 जीरो, दिस इज द कॉरस्पॉन्डिंग पाथ. तो तुम क्या कर रहे हो, किसी भी पॉइंट पर आते हो, उस पर अगर वन रखा है तो चारों डायरेक्शन मूव कर लेते हो. जब चारों डायरेक्शन एक्सप्लोर हो जाते हैं तो उसको फिर से जीरो कर देते हो. जब इसके मान लो ये डायरेक्शन एक्सप्लोर हो गया, ये डायरेक्शन भी हो गया, ये डायरेक्शन भी हो गया, ये वाला डायरेक्शन तो कर ही नहीं पाओगे बिकॉज ऑलरेडी इंक्लूडेड है, तो उसको फिर से जीरो कर दोगे. तो इफेक्टिवली वन वन जीरो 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 कर दोगे. इसका तुमने डाउन वाला मूव करा था ना, यहाँ से राइट तो मूव नहीं कर सकते बिकॉज यहाँ डेस्टिनेशन पर, सॉरी ओरिजिनल मैट्रिक्स में यहाँ जीरो रखा है, ये तो एक्सप्लोर नहीं कर सकते, यहाँ पर भी नहीं जा सकते, यहाँ पर भी नहीं जा सकते. तो इसका भी तुमने चारों डायरेक्शन एक्सप्लोर कर लिया. तो व्हाट यू विल डू इज नाउ, यार तुम्हारा ये रह गया, तुमने किसी को नहीं लिया और तुम्हारा ओरिजिनल मैट्रिक था वन जीरो वन वन जीरो वन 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 वन, ये वाला पूरा एक्सप्लोर कर लिया ना यहाँ से पूरा पाथ. अब क्या करो, नीचे जाओ, इसको फिर से जीरो बना दिया था, अब इस पर यहाँ वन कर दोगे फिर से. फिर कॉरस्पॉन्डिंग राइट मूव कर रहे हो, इसको वन कर दोगे. फिर कॉरस्पॉन्डिंग राइट मूव कर रहे हो, इसको वन कर दोगे. यहाँ मूव कर रहे हो,
वन कर दोगे, फिर से डेस्टिनेशन पॉइंट पर आए एंड कॉरस्पॉन्डिंग वन करके आए सॉल्यूशन मैट्रिक्स में, तो जहां जहां वन पड़ा उसको प्रिंट कर दोगे। तो तुम जब भी डेस्टिनेशन पॉइंट पर आते हो तुम एक पाथ के थ्रू आते हो, कहीं कर कहीं ना कहीं वन करके आते हो, तो तुम्हें पता है डेस्टिनेशन पॉइंट पर जब मैं आया हूँ तो कॉरस्पॉन्डिंग सॉल्यूशन मैट्रिक्स में मैं कॉरस्पॉन्डिंग वन वन कहीं ना कहीं करके आऊंगा। ठीक है, सो कुछ नहीं है, जस्ट यू नीड टू रियलाइज कि यार मेरी प्रॉब्लम अगर ये थी, सबसे पहले एनालाइज कर लो कि कॉन्स्टेंट्स कौन कौन से हैं। लेट अस मेक इट अगेन, कॉन्स्टेंट्स कौन कौन से हैं, कॉन्स्टेंट्स कौन कौन से हैं यार, मैं लेफ्ट राइट अपर एंड डाउन ही मूव कर सकता हूँ, दिस इज माई कॉन्स्टेंट। सेकेंड, जहाँ जीरो रखा है वहाँ से मैं कहीं नहीं मूव कर सकता, जहाँ वन रखा है वहाँ मैं चारों डायरेक्शन मूव कर सकता हूँ, इन चारों डायरेक्शन में। ठीक है, अनदर कॉन्स्टेंट यार, एन अगर रो हो जाए या माइनस वन हो जाए रो, तो मैं कुछ नहीं कर सकता। एन अगर कॉलम हो जाए या माइनस वन हो जाए कॉलम, तो मैं कुछ नहीं कर सकता, इन सब पे मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं इससे बाहर नहीं जा सकता मैं, दिस इज ऑल्सो वन कंस्ट्रेंट। एंड चारों डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ एंड मैं एक मेंटेन कर रहा हूँ एक सॉल्यूशन मैट्रिक्स साथ साथ। ठीक है, सिंपल प्रॉब्लम है, जैसे बिल्कुल एन क्वीन थी, इसको फिल करते जाना है एंड चारों डायरेक्शन में एक्सप्लोर करना है, जैसे ही डेस्टिनेशन पॉइंट पर रहो तो सॉल्यूशन मैट्रिक्स को प्रिंट कर देना है, फिर यहाँ से जब बैक ट्रैक करोगे तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग जीरो कर दोगे, जिसके चारों डायरेक्शन एक्सप्लोर कर गए तो सॉल्यूशन मैट्रिक्स में उसके कॉरस्पॉन्डिंग फिर से जीरो कर दोगे कि इसके कॉरस्पॉन्डिंग सॉल्यूशन बन गया, अच्छा बैक ट्रैक कर लेते हैं। ठीक है, तो दिस इज अ टिपिकल बैक ट्रैकिंग प्रॉब्लम कि तुम हर एक जगह चारों डायरेक्शन मूव कर करके मूव कर जा रहे हो, जहाँ जहाँ पॉसिबल तरीके से डेस्टिनेशन में पहुंच जाते हो वहाँ पर सॉल्यूशन मैट्रिक्स को प्रिंट कर देते हो। तो यही होता है बैक ट्रैकिंग प्रॉब्लम में, सब जगह तुम्हें सॉल्यूशन पहले से नहीं पता होता, तुम क्या करते हो एक्सप्लोर करते रहते हो सब डायरेक्शन में या चारों डायरेक्शन में मूव करते हैं, देखते हैं किसी तरह से डेस्टिनेशन पॉइंट में पहुंच पाते हैं, जब भी पहुंच जाते हो तो सॉल्यूशन मैट्रिक्स में जहां जहां वन रखा होता है उसको प्रिंट कर देते हो। ठीक है, तुम ये इन कॉन्स्टेंट्स का हैंडल कर लेते हो एंड कॉरस्पॉन्डिंग अपनी वैल्यू प्रिंट कर देते हो। ठीक है, सो डू इट योर सेल्फ, आई विल रिकमेंड, हाईली रिकमेंड कि खुद से करो एक बारी, फिर जाके सॉल्यूशन देखना। ठीक है, हो जाएगा कोड, दिस जस्ट कि तुम्हारे को एक मेज गिवन है एंड अपना सॉल्यूशन मैट्रिक्स मेंटेन करना है, तुम्हें पता है इसको वन रखूंगा, जैसे जैसे सॉल्यूशन जिसमें डाले जा रहा हूँ उसको वन कर दूंगा एंड कॉरस्पॉन्डिंग जब उसकी चारों डायरेक्शन एक्सप्लोर हो जाएंगी तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग जीरो करके फिर से बैक ट्रैक कर दूंगा, जैसे मैंने यहाँ वन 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 ऐसे करा था, जीरो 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 जीरो। अब मेरी इसकी इधर वाली डायरेक्शन एक्सप्लोर हुई थी, फिर मैं नीचे वाली डायरेक्शन एक्सप्लोर करूंगा, क्या करूंगा, वन वन जीरो जीरो वन, अगर मैंने इसकी डायरेक्शन एक्सप्लोर करी तो मैं इसको जीरो रख लूंगा, इसको वन कर दूंगा एंड इसको भी वन कर दूंगा, दो दिस इज माई अनदर सॉल्यूशन मैट्रिक्स। तो मैं यहाँ से जब यहाँ गया, जब मैं यहाँ से यहाँ गया तो मैंने इसकी जब चारों डायरेक्शन एक्सप्लोर कर लूंगी तो मैं इसको जीरो कर दूंगा दोबारा, फिर यहाँ से यहाँ जाऊँगा फिर मैं इसकी चारों डायरेक्शन, ये डायरेक्शन एक्सप्लोर हो गई इसकी ये डायरेक्शन आ गई, तो ऐसे कर करके मैं सारे पाथ एक्सप्लोर कर लूँगा एंड जिस जिस पॉइंट से मैं डेस्टिनेशन पॉइंट पर पहुँच जाऊँगा उस वाले के सारे पाथ प्रिंट कर दूंगा। ओके, ट्राई इट वंस योरसेल्फ देन सी द सॉल्यूशन वीडियो। ओके, थैंक यू।